भुनी हुई अदरक और शहद खाने के दूर हो जाती है। ये बीमारी, गले की खराश और खांसी में मिलेगा तुरंत आराम। अदरक और शहद सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। खास तौर से अगर आप भुनी हुई अदरक खाते हैं तो इससे खांसी, जुकाम और कफ में तुरंत आराम मिलता है। जानिए कौन सी बीमारियों में है फायदेमंद। ठंड के मौसम में बीमारियों से बचना है तो भुनी हुई अदरक और शहद का सेवन करें। ये दोनों चीजें मिलकर शरीर को स्वस्थ रखने और बीमारियों से बचाने में मदद करती है। पुरानी खांसी, सर्दी और जुकाम में अदरक और शहद रामबाण इलाज का काम करते हैं। अदरक और शहद में कई शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण पाए जाते हैं। अदरक और शहद में एंटीवायरल गुण भी होते हैं जो बुखार और दूसरे इन्फेक्शन से बचाने में मदद करते हैं। अदरक और शहद खाने से सेहत को कई लाभ मिल सकते हैं। जानिए भुनी अदरक और शहद खाने के फायदे क्या हैं और इसका सेवन कैसे करें। अदरक भूनने का तरीका। अदरक को आप गैस पर आसानी से भून सकते हैं। अदरक को बैंगन या दूसरी चीजों की तरह पहले भून लें, फिर इसका छिलका हटा दें। अब अदरक को कद्दूकस कर लें। इसे पीसकर आसानी से रस भी निकाल सकते हैं। इसे शहद के साथ खाएं। भुनी हुई अदरक और भी ज्यादा फायदेमंद साबित होती है। खांसी और कफ को दूर करे। अदरक और शहद खाने से गले की खराश और खांसी को दूर किया जा सकता है। इससे गले में आने वाली सूजन भी कम हो जाती है। अगर आप भुनी अदरक का सेवन शहद के साथ करते हैं तो गले में जमा बलगम तुरंत बाहर निकल जाता है। इससे सर्दी खांसी से छुटकारा मिलता है। हड्डियों के लिए फायदेमंद। भुनी हुई अदरक जोड़ों और हड्डियों के दर्द में आराम पहुंचाती है। भुनी हुई अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। इससे सूजन को कम करने में मदद मिलती है। इससे ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा कम होता है। डायबिटीज में फायदेमंद। डायबिटीज के मरीज के लिए भी भुनी हुई अदरक फायदेमंद होती है। इससे ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। डायबिटीज के मरीज को डाइट में अदरक जरूर शामिल करनी चाहिए। माइग्रेन के दर्द में आराम। भुनी हुई अदरक खाने से माइग्रेन या सामान्य सिरदर्द में भी आराम मिलता है। इससे दर्द को कम किया जा सकता है। आप चाहें तो भुनी हुई अदरक की जगह अदरक का पानी भी पी सकते हैं। इसमें शहद मिलाकर खा सकते हैं। इम्यूनिटी बढ़ाए। भुनी अदरक और शहद बारिश के मौसम में आपकी इम्यूनिटी मजबूत करती है। इससे आप कई बीमारियों और इन्फेक्शन से बच जाते हैं। अदरक शहद खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। बच्चों को भी 1 चम्मच शहद में कुछ बूंद अदरक के रस की मिलाकर पिलाएं। KSPVB कंफर्ट सैनिटरी पैड, महिलाओं की पहली पसंद। KSPVB कंफर्ट सैनिटरी पैड महिलाओं के लिए आराम और सुरक्षा का एक नया आयाम लेकर आए हैं। इन पैड्स को महिलाओं की खास जरूरतों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। क्यों चुने KSPVB कंफर्ट? अधिकतम आराम। इन पैड्स में इस्तेमाल किया गया सॉफ्ट और एब्जॉर्बेंट मटेरियल आपको हर पल आरामदायक रखता है।